Please like, share, comment and subscribe my channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही हूँ कहवा और ये बहुत मज़ेदार और ज़बरदस्त बनने वाला है और इस सर्दियों में अक्सर गले ख़राब, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी के लिए बेहतरीन है। 1 टीस्पून में डलेगी जी सौंफ। 1 चुटकी के बराबर मैं इसमें डालूँगी नमक, बिल्कुल 1 चुटकी है, आप देख सकते हैं। आधे इंच का टुकड़ा है दालचीनी का, 2 लौंग हैं और सब्ज़ इलायचियाँ हैं 3। 1 इंच का टुकड़ा है अदरक का जिसको मैंने पीस कर लिए हैं। 2 टेबलस्पून इसमें चीनी डलेगी। तो 3 कप मैंने ले लिया है पानी और अब इसमें सारी चीज़ें डालेंगे हम। अब बॉयल आने के बाद हल्की आंच पे पकाएंगे। जब 2 कप रह जाएगा तो हम फ्लेम बंद कर देंगे, ठीक है। तो बाकी इसमें जो चीज़ें डलेंगी वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। मैंने ले लिए हैं टी बैग लिप्टन के, आप कोई भी फ्लेवर में कुछ भी ले सकते हैं या खुली पत्ती भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसकी जगह पे कहवे वाली। तो साथ में डलेंगे पुदीने के पत्ते। तो ये कब डलेंगे मैं आपको बताती हूँ। देखिए कहवा जो है हमारा पक चुका है और इस 1 कप पानी इसका खुश्क हो चुका है, 2 कप रह गया है। तो अब इसमें हम डालेंगे टी बैग और साथ में पुदीने के पत्ते डालेंगे और 30 सेकंड पे मैं इसको अब हल्की आंच पे पकाऊंगी और फ्लेम बंद कर देंगे। तो देखिए मैंने फ्लेम बंद कर दी है, कहवा नीचे उतार लिए। अब हम इसको सर्व करेंगे। तो ये देखिए ज़बरदस्त। अगर आपको नज़ला ज़ुकाम खांसी नहीं है तो आप इसमें लेमन भी शामिल कर सकते हैं और शहद भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए ज़बरदस्त है माशाल्लाह। आप भी पिएंगे, आपको बहुत अच्छा लगेगा।